भाई इस वीडियो को लास्ट तक दे देना, मजा आने वाला है। तो पहले देखते हैं अपन वीडियो, चलिए ठीक है। नीनी नहीं आ रही है, मम्मा चाहिए। सर्दी खांसी हो तो हम मम्मा को बहुत मिस करते हैं, पर विक्स वेपोर अब हमें मम्मा के पास होने का एहसास दिलाता है। विक्स दे सर्दी खांसी के 6 लक्षणों से राहत और चैन भरी नींद। कैसा है आप? सुला दिया। और हाँ, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब और पेज को फॉलो भी जरूर कर लेना।